एक लड़की थी दीवानी सी, एक लड़के पे वो भरती थी, चोरी चोरी चुपके चुपके किचन में आया करती थी, কোনোদিনও না हमेशा पूछा करती थी मुझको, एक खाना कैसे बनता है, কোনোদিনও না एक खाना कैसे बनता কোনোদিনও না है, एक खाना कैसे बनता है। কোনোদিনও না এত খানা খানা করছো কেন And why so? বিকজ গ্যাস শেষ হয়ে গেছে Shit. But you can still make something in by next 10 minutes, man. Yeah. You wanna know how? ইয়া তাও चलो पता करते हैं।